फार्माक्विकाणी लॉयन्स ताराचंद बाप्पा हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर यांनी एका कामासाठी हातमिळवणी केली आहे, ज्यामध्ये रुग्णांना स्वस्त उपचार, स्वस्त औषधे तसेच विमा दिला जाईल। यावेळी डॉक्टर सुहास देसाई, डॉक्टर धनश्री देसाई, चेतना झवेरी, हैदर अली, अमित धामणसकर, आशिष गडकरी, फतेह खान आदींसह अनेकांची उपस्थिती होती। येत्या मान्यवरांचे स्वागत करण्यात आले। सॉफ्टवेअर आणि हॉस्पिटल मिळून रुग्णांना अनुकूल वेबसाइट्सद्वारे सर्व सेवा प्रदान करते। फार्माक्विक सॉफ्टवेअर आणि ऍप्लिकेशन लॉन्च करून फार्माक्विक हेल्थ प्लॅन कार्ड वापरून रुग्णांना आरोग्य सेवा आणि आर्थिक सेवा, औषधे, शस्त्रक्रिया सवलत देत आहे व सर्व IPD, OPD, लॅब टेस्ट तसेच विम्यामध्ये सूट आणि कर्ज 0% मोफत व्याज कर्ज। फार्माक्विक त्याच्या सॉफ्टवेअरद्वारे अनुभवी डॉक्टरांकडून टेलिमेडिसिन आणि रुग्णांसाठी ऑनलाईन औषध बुकिंग तसेच मोफत होम डिलिव्हरी ऑफर करत आहे आणि फार्माक्विक हे डिजिटल हेल्थकेअर आणि फिनटेक सोल्युशन्सचे संयोजन प्रदाता आहे, जिथे ते रुग्णांच्या फायद्यासाठी कॅशलेस सुविधांसह अनेक उत्पादने लॉन्च करत आहेत। Slowly we found that in India, domestic countries, like there is something which is lagging behind in traditional medical or the hospitals for the benefit of the patients. So we thought to convert the small traditional medical shops into some modern medical, where whenever the patient go to the medical, they only buy the medicines. But what we thought, like in US or other countries, whenever the patient go to the medical shop, they can get other benefits, like they can take the insurance, loan facilities, all the diagnostic services, appointment booking for the surgeries and the doctor consultations. Similarly, where we have created such type of the network and the chain, where we trying to collaborate with all those medicals we are available near the hospitals and trying to convert those traditional medical shop into the modern medical. So whenever the patient will go to those medical, they can take the medicine. Along with the medicine, they can get the discount on the generic medicines. They can ask for the loan if they require, for example, they take 1 lakh, they require 1 lakh amount for the surgery. So they ask for the loan. So medical person or the pharmacist, they can apply the loan in the behalf of the patients. So they get the benefit and they, the patient not need to take, like they don't have to pay any interest on the loan. They have to just return back the EMI. Also, if they want to take the insurance, so they take the insurance from the pharmacist. We will provide them discount on the premium, whatever they pay to the insurance or medical aid company. If they want to go for the surgery, so pharmacists can book the good doctors available on our panels in our applications. So all these services the medical shop can provide to the nearby the patients. In this way, the patients, we are creating the pool or the system where the patient can come to the medicals and those patients can come to our collaborate hospitals from those medicals basically. Not only this, we have created the wallet system, so whenever the patient will come to Lion Tarachand Bapa hospitals and if they want to take the surgery, blood test, anything, any healthcare services, they get the cashback on our wallet. So humne ek wallet create kiya hai jahan pe patient jabhi bhi aayega to usko hamare unko card milega, uspe registration karna hai, KYC hoga aur patients fir jabhi bhi payment karega hospitals ko to wahan pe unko wallet mein unko cashback milega, like surgery mein cashback milega, medicines बाय करते उसमें कैशबैक मिलेगा, इंश्योरेंस हो गया, लोन में फैसिलिटीज, तो ये सारी फैसिलिटीज हम प्रोवाइड कर रहे हैं पेशेंट्स को। प्लस कुछ ऐसे सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं जो दूसरे हेल्थ केयर सेक्टर अभी नहीं प्रोवाइड कर रहे, लाइक अगर वो हॉस्पिटल नेटवर्क में नहीं है मेडिकल क्लेम की, फिर भी पेशेंट्स यहीं पे आता है बिकॉज यहाँ पे उनको चार्ज और अच्छी फैसिलिटीज मिलती है, लेकिन यहाँ पे वो क्लेम सेटलमेंट नहीं होता, तो वो भी हम रिस्क बेयर करके उसका क्लेम हॉस्पिटल में सेटलमेंट करवा के देंगे पेशेंट्स का, और हम उसके बिहाफ में पेमेंट करेंगे हॉस्पिटल्स को, और बाद में इंश्योरेंस कंपनी जब भी पेशेंट्स का क्लेम सेटलमेंट होगा तो उनके अकाउंट से पैसा विड्रॉ कर लेगी। तो ऐसे कुछ रिस्क बेस्ड जो सिस्टम है वो भी हम पेशेंट्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो बेसिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म ने क्रिएट किया है जहां पे पेशेंट्स को जो कुछ दूसरे कॉम्पिटिटर्स है, जहां पे कोई अगर सर्जरी के बेनिफिट दे रहा है, कोई लैब टेस्ट, कोई मेडिसिन, तो हम लोग एक सिंगल प्लेटफॉर्म से वो सारी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं पेशेंट्स को, ताकि उनको अननेसेसरी अलग अलग जगह में ना जाना पड़े। और हमारा जो लायन ताराचंद के साथ एक कोलैबोरेशन हो रहा है, थैंक यू फॉर द अपॉर्चुनिटीज बिकॉज ऑफ सर, जहां पे हम वो पेशेंट्स को ये सारी सर्विसेज लायन ताराचंद में, जो भी पेशेंट्स आएंगे यहां पे उनको ये सारी बेनिफिट्स उनको मिलेंगी हमारी टीम के थ्रू, हमारे एप्लीकेशन के थ्रू उनको सब बेनिफिट्स मिल सकेगा। प्लस हम लोग ने IoT और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी इसमें यूज की है, जहां पे पेशेंट को टाइम टू टाइम जो भी वो सर्विसेज देता है उसको व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट होगा सिस्टम। तो बहुत बार ऐसा होता है कि अगर पेशेंट एजुकेटेड नहीं है तो वो ऐप नहीं चला पाता, तो व्हाट्सएप के जरिए वो सारी सर्विसेज ले सकता है। लाइक उसमें पूछेगा कि आपको
सर्जरी के लिए बुकिंग करना या डॉक्टर से कंसल्टेशन करना, मेडिसिन ट्राई करना, प्रेस वन प्रेस टू दिस, वो सारी सर्विसेज मोबाइल के थ्रू भी वो कर सकता है सेम एप्लीकेशन में, और हमारे कॉल सेंटर वाले उनको कॉल करके सारे बेनिफिट्स उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। और जब भी पेशेंट्स हमारा ये एप्लीकेशन ओपन करेगा तो उनको वहाँ पे जो भी लायंस ताराचंद के पेशेंट्स हैं उनको लायंस ताराचंद का नाम दिखेगा, वहाँ पे अगर आयुष के पेशेंट है तो आयुष हॉस्पिटल का नाम आएगा, और अगर साईं के हैं तो साईं का नाम आएगा, मतलब जो पेशेंट जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेगा वो वही हॉस्पिटल का नाम उसको दिखेगा। तो अभी जो पेशेंट्स लायन में आते हैं उनको सब जगह हमारे एप्लीकेशन में लायंस ताराचंद का हेडिंग में नाम आएगा, सो उनको पता चलेगा कि मैं ये सारी सर्विसेज लायंस ताराचंद के थ्रू ले रहा हूँ। डॉक्टर सुभाष देसाई, और ये जो स्टार्टअप हुआ है फार्माकोपिया, ऑफकोर्स दे आर इन दिस फील्ड सिंस लास्ट मोर देन 3 years, बट द न्यू एंड न्यू इन्वेंशंस और न्यू एंड न्यू डेवलपमेंट ऑफ योर फैसिलिटीज व्हाट दे आर ब्रिंगिंग अप, दैट इज गोइंग टू बी डेफिनेटली वेरी मच हेल्पफुल इन द फील्ड ऑफ हेल्थ इंडस्ट्री टू मेनी पेशेंट्स। आजकल आप अगर देखेंगे तो एवरीथिंग इज बिकमिंग डिजिटल, सब डिजिटल हो गए हैं, एंड इन अ वे इट इज गोइंग टू डेफिनेटली हेल्प ऑल द पेशेंट्स। आपको घर बैठे एट अ फिंगर टिप यू गेट ऑल द इन्फॉर्मेशन अबाउट व्हाट आर द मेडिकल फैसिलिटीज, आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई पेशेंट को अगर प्रॉब्लम है तो ऑन द फिंगर टिप्स दे कैन जस्ट फाइंड आउट व्हाट एग्जैक्टली इज द इशू, व्हाट नेसेसरी यू नो एक्शन हैज टू बी टेकन, इसके लिए कौन से डॉक्टर को कंसल्ट करना है। सो बेसिकली दे हैव गॉट अ गुड टीम एंड विच कैन गाइड देम, बीच में जो मेडिएटर की जरूरत होती है, मतलब आज समझो किसी को फीवर आ रहा है लेकिन फीवर किस कारण से आ रहा है, दैट टू नो दैट एंड टू कंसल्ट अ रिस्पेक्टिव डॉक्टर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। तो समझो फीवर है वो आज अभी जैसे रेनी मानसून रिलेटेड डिसीजेज जैसे चल रहे हैं तो उसकी वजह से है, या कोई पेशेंट जिसको खांसी है, निमोनिया जैसे सिम्टम्स है, या कोई पेशेंट जिसको इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज रिलेटेड, इम्यूनिटी रिलेटेड या इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज होने के कारण जैसे कि कोई रेट्रोवायरल डिसीज है, उससे रिलेटेड इन्फेक्शन है और उसकी वजह से फीवर है, तो एग्जैक्टली इसमें किसको कंसल्ट करना है, दैट वेरीज। दिस काइंड ऑफ अ मेडिएटर सर्विसेज कैन एग्जैक्टली हेल्प द पेशेंट टू गाइड टू विच लेवल टू रीच, कहाँ पे आपको जाना है, कौन से डॉक्टर को एग्जैक्टली मिलना है, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट इट मेक्स लाइफ ऑफ अ पेशेंट वेरी इजी, ओवरऑल द हैंडलिंग एवरीथिंग, ओवरऑल द फंक्शनिंग क्वाइट इजी, बिकॉज आपको एक वन स्टॉप सोल्यूशन मिलता है जहाँ पे आपको ओपीडी कंसल्टेशन, हॉस्पिटल कंसल्टेशन, आपको मेडिसिन, आपको इन्वेस्टिगेशन, डायग्नोसिस, एंड एट द सेम टाइम जो है आपको फैसिलिटीज लाइक मेडिक्लेम एंड कैशलेस फैसिलिटीज, ये सब अंडर वन रूफ आपको अवेलेबल हो जाता है, तो पेशेंट के लिए ये काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन या एक अच्छा चॉइस बनता है। माई नेम इज़ फतेह खान, लुकिंग आफ्टर द कंपनी मैनेजमेंट्स। सो करंट में भी हम लोगों ने जो हमारा कोलेब्रेशन हुआ है वो लायन ताराचंद बाबा हॉस्पिटल के साथ हुआ, जो कि एक कार्डियक सेंटर्स है जहाँ पे पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं सर्जरी के रिगार्डिंग्स, और दूसरे यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हेल्थ केयर सर्विसेज अवेलेबल है लायन ताराचंद हॉस्पिटल्स में। अभी जो कोलेब्रेशन किया है फार्माक्विक ने लायन ताराचंद हॉस्पिटल के साथ, ताकि पेशेंट्स को वो बेनिफिट मिल सके जो कि पेशेंट्स को नॉर्मली नहीं मिलती है। जहाँ तक हम लोग अपनी फैसिलिटीज की बात करेंगे और जो सर्विसेज हम लोग अभी प्रोवाइड करने वाले हैं लायन ताराचंद में, तो हम लोग पूरा जो सॉफ्टवेयर, जो प्लेटफॉर्म, एक डिजिटल सिस्टम लॉन्च कर रहे हैं लायन ताराचंद में, जहाँ पे पेशेंट्स को वो सारे बेनिफिट्स मिलेंगे जो एक अल्टीमेटली पेशेंट्स को मिलते नहीं है। हमारा एक मोटो था कि जगह जगह पर हम ऐसे ट्रेडिशनल मेडिकल जो होंगे उनको कन्वर्ट करके मॉडर्न मेडिकल में कन्वर्ट करेंगे, और उसके बाद वो पेशेंट्स को जो हमारे मेडिकल में आते हैं वहाँ से हम डाइवर्ट करके अपने हॉस्पिटल्स में उनको वो तमाम सर्विस दे पाएंगे जिसको पेशेंट्स को एक तरफ से मिलना चाहिए। बेसिकली बहुत बार ऐसा होता है कि पेशेंट हॉस्पिटल में विजिट करता है, उनके पास कैश पैसा नहीं रहता, या फिर अगर वो जॉब कर रहे हैं तो सैलरी उस टाइम पे उनको मिली नहीं रहती है। ऐसे टाइम पे बहुत बार ऐसे इशू होता है कि उनको फ्रेंड सर्कल या किसी से उनको पैसा लेना पड़ता है ऐसे ऑन द स्पॉट के लिए। ये प्रॉब्लम को देखते हुए हम लोग ने सोचा कि अगर हम वो पेशेंट्स को हेल्प कर सके जब भी वो हॉस्पिटल में आता है, तो हम उनको लोन सर्विस प्रोवाइड कर सके जहां पे उनको इंटरेस्ट ना पे करना पड़े, सिर्फ जितना अमाउंट उन्होंने लिया है वही उनको रिटर्न करना पड़ेगा, प्लस हम उनको इंश्योरेंस जैसी कुछ अच्छी जो कुछ उनके डिजीज कवर करे, कुछ ऐसी चीजें जो उनके कार्डियक को कवर कर सके या फिर ऑप्थाल को कवर कर सके, या कुछ ऐसे दूसरे जो सीरियस इश्यूज होते हैं ऐसे कुछ इंश्योरेंस हम प्लान लॉन्च कर रहे हैं, फाइनेंशियल प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं ताकि पेशेंट को बेनिफिट हो। प्लस हम लोगों ने हेल्थ केयर को फिनटेक मार्केट के साथ कोलेबरेशन किया है, जहां पे हम एक हेल्थ केयर प्लस फाइनेंशियल मॉडल एक प्लान लॉन्च करने वाले हैं, और प्लस लॉन्च भी काफी सारे प्रोडक्ट कर भी रहे हैं, जहां पे हम एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे कि तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट हो जो पेशेंट्स को फाइनेंस प्लस डिजिटल दोनों में हेल्पफुल करे। अगर पेशेंट हॉस्पिटल में एक बार आ जाता है उसके पास अगर पैसा नहीं है तो हम उनको कुछ इस तरीके से सपोर्ट कर सके ताकि उनका पूरा प्रोसेस कैशलेस हो जाए, वो हमारे
फार्माक्विक के वॉलेट के थ्रू पेमेंट कर सके जहां पे उनको कैश की जरूरत नहीं पड़ेगी, या फिर इंश्योरेंस है तो उसको क्लेम को सेटलमेंट करवाना, लोन प्रोवाइड करवाना, अगर वो कोई भी डायग्नोस्टिक प्रोसेस में जाते हैं लाइक ब्लड टेस्ट करवाते हैं या फिर वो एक्सरे करवाते हैं, सीटी स्कैन करवाते हैं, कोई भी ऐसे सर्विस लेते हैं, तो उस सब में उनको कैशबैक मिलेगा पेशेंट्स को, और वो कैशबैक को फ्यूचर में वो यूज कर सकता है। तो ऐसी बेनिफिट्स भी पेशेंट को मिलेंगे, फ्यूचर में पेशेंट घर बैठे डॉक्टर से कनेक्ट कर सकता है, जो अच्छे डॉक्टर से लायंस के और भी जहां भी हमारा कोलेबोरेशन है वहां के डॉक्टर से वो कनेक्ट कर पाएगा। खाली यहां पे ही नहीं, हमारा प्लान है कि हम अर्बन एरियाज में जहां पे हॉस्पिटल्स को टारगेट कर रहे हैं और ट्रेडिशनल मेडिकल को, तो फ्यूचर में रूरल एरियाज में हम टेलीमेडिसिन कॉन्सेप्ट को प्रोवाइड करके वहां में पेशेंट्स को वीडियो कंसल्टेशन मुंबई के डॉक्टर से कराकर ऐसे सिस्टम को भी हम लॉन्च कर रहे हैं। कुछ ही दिनों में हमारे ये सिस्टम भी लॉन्च हो जाएंगे। तो एक तरफ से डोमेस्टिक मार्केट को हमको जो पेशेंट्स को फैसिलिटी मिलना चाहिए, ऐसे तमाम चीजों पर हम काम कर रहे हैं। खाली डोमेस्टिक पे नहीं, हमारी कंपनीज का जो मेन है और जो गोल है ताकि फ्यूचर में हम अफ्रीका जैसे डेवलपिंग नेशंस में भी टारगेट करें, वहां भी पेशेंट्स को ऐसी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सके जो कि वो डिजिटली बोलो या मेडिसिन वाइज बोलो बहुत पीछे है। तो ऐसे सर्विसेज उन अफ्रीकन कंट्रीज को और वो पूरे कॉन्टिनेंट को हम प्रोवाइड कर सके, ऐसे भी कुछ काम हमारे चल रहे हैं। पेशेंट्स को मेंबर बनना पड़ेगा, हम उनको कार्ड प्रोवाइड करेंगे, हमारी टीम उनका केवाईसी कर देगी, केवाईसी करने के बाद उनका नाम नंबर पैन कार्ड डिटेल्स लेके केवाईसी हो जाएगी, और उसके बाद वो ऐप को चला सकता है उसमें। फिर जो भी उसको बेनिफिट होगा या फिर वो डायरेक्टली कॉल करेगा तो हमारे कॉल सेंटर वाली टीम उसे कनेक्ट करके उनको बेनिफिट बता देगी, या उनको लैब टेस्ट चाहिए या सर्जरी के लिए कोई कंसल्टेशंस करना है तो वो कार्ड के थ्रू जाके डायरेक्टली कर सकते हैं। ये कार्ड है जो कि फिजिकल कार्ड पेशेंट कैरी कर सकता है, और इस कार्ड को जब वो हॉस्पिटल्स में दिखाएगा तो हॉस्पिटल वाले ये कार्ड को देखे बिकॉज हमारा कोलैबोरेशन है तो पेशेंट्स को बेनिफिट देंगे और इस कार्ड के थ्रू उनको वेरियस एडवांटेज मिल सकेंगे पेशेंट्स। सर अब तक कितने हॉस्पिटल के साथ में टाइप हुआ है? अभी जो हमारा अब तक जो था तो हम मेडिकल के साथ काम कर रहे थे, लेकिन अभी जो हम लोग ने स्टार्ट किया है तो वो हॉस्पिटल के साथ, लायन ताराचंद हमारा काफी टाइम से उनके साथ बहुत सारी चीजों में काम कर रहे हैं, तो अब जो हम लोग ने प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है तो लायंस हो गया, आयुष हो गया, साईं हॉस्पिटल्स हो गए, इनके साथ अभी हम स्टार्ट करेंगे। फिर हमारा प्लान है मुंबई में कुछ हॉस्पिटल के बाद फिर मुंबई के बाहर हम निकलेंगे, लेकिन जो हमारा ट्रेडिशनल मेडिकल है वो तो हमारा चल ही रहा है, लेकिन हॉस्पिटल के साथ अभी हम लोगों ने